दोस्तों, ये लड़की अपने पति को समुद्र में गिरा देती है और अपने बॉयफ्रेंड से शादी कर लेती है। ये लड़की इस मुन्ने को बाथरूम में फेंक देती है और गेट बंद कर देती है और ये दोनों रोमांस करने लग जाते हैं। और फिर मुन्नी की दादी आती है तो ये लड़की उनको वापस भेज देती है और ये दोनों शराब पीने लग जाते हैं और मुन्ना पोटी कर देता है तो ये लड़की उसको बहुत मारती है। उसके बाद कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, बाद में मुन्नी की दादी मुन्नी को देखते हैं तो इसको जल्दी से हॉस्पिटल ले जाती है और इसका इलाज करवा